क्या फ्रेंड्स आप लोग जानते हो कि हमें नींद में खराटे क्यों आते हैं? और क्या फ्रेंड्स आप लोगों को पता है कि हमारे सबके ब्लड टाइप्स अलग अलग की है और सबसे पहले किसने इसको डिस्कवर किया था? फ्रेंड्स इस वीडियो में आप लोगों को ऐसे माइंड ब्लोइंग फैक्ट्स बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना। फैक्ट नंबर 7। फ्रेंड्स आप लोगों को नहीं पता तो मैं आप लोगों को बता दूं कि जो चींटियाँ होते हैं उसके कान नहीं होते। जी हाँ फ्रेंड्स, आपने बिल्कुल सही सुना, चींटियों के कान नहीं होते। वो साउंड को अपने पैरों के थ्रू, जो लैंड में वाइब्रेशन चलते रहता है उसके थ्रू, यानी कि पैरों के थ्रू महसूस कर सकते हैं, यानी कि फील कर सकते हैं साउंड को अपने पैरों के थ्रू। फैक्ट नंबर 6। फ्रेंड्स मैंने चींटी के बारे में फैक्ट बताया तो मैंने सोचा कि एक फैक्ट आपको मधुमक्खी के बारे में बता देता हूँ। चलो तो फ्रेंड्स मधुमक्खी के बारे में फैक्ट ये है कि जो मधुमक्खी होती है वो अपने पूरी लाइफ में, यानी कि पूरे जीवन में 1 चम्मच ही मध यानी कि हनी बना सकती है। जी हाँ फ्रेंड्स, पूरी लाइफ में 1 ही चम्मच। और ये 1 चम्मच हनी उसके लिए काफ़ी ज़्यादा होती है, यानी कि हनी बी के लिए, क्योंकि उसमें बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है 1 चम्मच हनी बनाने के लिए मधुमक्खी को। फैक्ट नंबर 5। फ्रेंड्स ये बात तो आपको पता होगी कि जो बॉर्न बेबीज़ होते हैं, यानी कि जो अभी बच्चे पैदा हुए हैं, उसके दांत नहीं होते, थोड़े समय यानी कि थोड़े टाइम के बाद आने लगते हैं। लेकिन फ्रेंड्स हर 2000 बच्चे में से, यानी कि हर 2000 बेबीज में से 1 बच्चा अपने दांतों के साथ पैदा होता है। जी हाँ फ्रेंड्स, 2000 बच्चे में से 1 बच्चा दांतों के साथ पैदा होता है। ये इतना रेयर है। फैक्ट नंबर 4। फ्रेंड्स आपके पास लैपटॉप और पीसी तो होगा ही, तो जो लैपटॉप और पीसी में जो कीबोर्ड आता है उसमें स्पेस का एक बटन आता है, आपको तो पता ही होगा, वो स्पेस की एक की आती है बड़ी सी। तो फ्रेंड्स फैक्ट ये है कि जब आप स्पेस की प्रेस करते हो तब आपके साथ पूरी दुनिया में 6 लाख यानी कि 6 लाख और पीपल, यानी कि 6 लाख और लोग उसी वक्त स्पेस की दबाते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, आप जब स्पेस की दबाते हो तभी एक ही साथ में 6 लाख पीपल, यानी कि 6 लाख लोग पूरी दुनिया में स्पेस की दबाते हैं। यानी कि व्हेन यू हिट स्पेस बार 6 लाख पीपल इन द वर्ल्ड डिड जस्ट द सेम। फैक्ट नंबर 3। फ्रेंड्स इस फैक्ट में मैं आप लोगों को एक इंग्लिश का ऐसा सेंटेंस बताने वाला हूँ जिसमें A to Z सभी लेटर्स इंग्लिश के इन्वॉल्व है, यानी कि A से लेकर Z तक सभी लेटर्स उसमें आ जाते हैं। तो फ्रेंड्स वो सेंटेंस है द क्विक ब्राउन फॉक्स जम्प्स ओवर द लेजी डॉग। इस वीडियो को पुश करके आप ये भी देख सकते हो कि इसमें A to Z सभी इंग्लिश के लेटर्स है। अगर ये फैक्ट आपको पहले से पता था तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। फैक्ट नंबर 2। फ्रेंड्स आप लोगों को ये बात तो पता होगा कि इस दुनिया में कई सारे अनसॉल्व्ड मिस्ट्रीज़ है। फ्रेंड्स उन मिस्ट्रीज़ में से एक मिस्ट्री ये भी है कि साइंस आज तक पता नहीं कर पाई है कि हम ह्यूमंस के ब्लड टाइप्स अलग अलग क्यों है, जैसे कि किसी का O पॉजिटिव हो गया, किसी का ये नेगेटिव हो गया, इस तरह से ये अभी भी अनसॉल्व्ड मिस्ट्री है। और फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूं कि सबसे पहले ब्लड टाइप्स की खोज कार्ल लैंगस्टीनर द्वारा की गई थी, यानी कि सबसे पहले इस इंसान ने ब्लड टाइप्स की खोज की थी कि इसका ये पॉजिटिव है, उसका भी नेगेटिव है, इस तरह से। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले मेरे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो जल्दी से जाकर मेरी इस वाली चैनल को अभी कभी जाकर सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बगल में जो नोटिफिकेशन है उससे भी ऑल पर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए और आप वीडियो को पूरा देख सके। और हाँ फ्रेंड्स आप अपनी स्क्रीन पर मेरे इंस्टाग्राम ID की यूज़र नेम भी देख सकते हो, और मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट की लिंक दे दी है, तो वहाँ पर भी जाकर मुझे फॉलो कर सकते हो आप। फैक्ट नंबर 1। फ्रेंड्स आपने कुछ लोगों को तो देखा ही होगा कि वो सोते समय खराटे लेते हैं। तो फ्रेंड्स आपने कभी ये सोचा है कि वो खराटे क्यों आते हैं हमें, यानी कि हम क्यों लेते हैं? तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों को नहीं पता तो मैं आप लोगों को बता दूं कि जब हम सोते हैं तब हमारे गले के टिश्यूज़ रिलैक्स हो जाते हैं पूरी तरह से, और ये टिश्यूज़ रिलैक्स होने के कारण थोड़े से गले में फैल जाते हैं, यानी कि स्प्रेड हो जाते हैं। इसीलिए हमारे गले में थोड़ी सी स्पेस कम हो जाती है, और इस कंडीशन में हम जब ब्रीथिंग लेते हैं, यानी कि सांस लेते हैं, तब हम जो हवा अंदर बाहर खींचते हैं यानी वो लेते हैं, वो हमारे जो रिलैक्स हुए है टिश्यू उससे टकरा कर निकलती है, क्योंकि गले में स्पेस कम है, इसलिए वो टिश्यूज़ वाइब्रेशन होते हैं जब, और वाइब्रेशन होने के कारण वो खराटे के रूप में हमें सुनाई देते हैं। और फ्रेंड्स अभी भी आप लोगों को समझ में नहीं आया तो मैं आपको सिंपल वर्ड में बता दूं कि हम जब सांस लेते हैं सोते वक्त
तब हम हवा जो अंदर बाहर लेते हैं वो हमारे गले के जो टिश्यूज़ है उससे टकरा कर बाहर निकलती है, क्योंकि गले में स्पेस कम है टिश्यूज़ रिलैक्स होने के कारण, इसलिए वो टिश्यूज़ वाइब्रेशन होते हैं। और वाइब्रेशन होने के कारण हमें जो आवाज़ सुनाई देती है, यानी कि आवाज़ सुनाई देती है, उसे हम खराटे कहते हैं। तो फ्रेंड्स, यही था खराटे के पीछे का साइंस। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी आपका वक्त गवाए इस वीडियो को यहीं पे पूरा करते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा तो इस वीडियो को अभी कभी लाइक करके जाना और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करना, और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं इस चैनल पर ऐसे ही फैक्ट्स रिलेटेड वीडियोज़ लाते रहता हूँ। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं कई और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।